दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही अच्छी कफ सिरप के बारे में, जिसके बारे में आप सभी ने कभी ना कभी ज़रूर सुना होगा। आज हम बात करेंगे बेनीड्रिप कफ सिरप के बारे में। इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा है। यदि आपको सूखी खांसी या फिर ड्राई कफ हो रही है तो आप बेनीड्रिल सिरप का यूज कर सकते हैं। अब इसके डोज़ की बात करें तो यदि आप अडल्ट हैं यानी कि आप 80 प्लस हैं तो आप 10 ml गर्म पानी के साथ दिन में 3 बार ले सकते हैं। यदि आप बच्चे को दे रहे हैं तो आप 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं, वो भी गर्म पानी के साथ। अब इसकी कॉस्टिंग की बात करें तो यह 139 रुपये में 150 ml की बॉटल आ जाती है।